सुबह सुबह एक नारंगी पीली मोटी बिल्ली कंधे पर टोकरी रखकर गांव के बाजार जा रही थी। पहुंचने के बाद उन्होंने सब्जियां, मसाले और ताजा मांस बेचने वाले विभिन्न स्टॉलों को ध्यान से देखा। दुकान से ताजी गाजर, पत्ता गोभी, फूल गोभी, खीरे और अन्य सब्जियां खरीदी। उसने सभी में कसाई की दुकान पर जाकर उन्होंने ताजा बीफ और चिकन भी खरीदा। मांस को पत्तों में लपेट कर वह कुछ पैसे लेकर बाजार से निकल गया और घर की ओर चल दिया। घर के रास्ते में मोटी नारंगी। घर पहुंचने के बाद वह अपने लकड़ी के कटिंग बोर्ड पर बैठ गया और सामग्री काटना शुरू कर दिया। बिल्ली ने सामग्री को अच्छी तरह से धोया और साफ किया और उन्हें तैयार रखा। खाना पकाने की तैयारियों की शांति से भर गया था। बाद में सफेद आंप से भरी प्लेट ली और खाना शुरू कर दिया। हाथ में